अत्तापुर में GHMC की गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। सेट बैक की मंजूरी के बगैर बनाई गई तामीरात को किया मिसमार। आप देख रहे हैं एवरी टाइम्स न्यूज। नजर डालते हैं खबर की तफसील पर। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन GHMC ने अत्तापुर के एम्बियंस फोर्ट इलाके में गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ बड़ी कार्रवाई अंजाम दी है। महकमा के अहलकार भारी पुलिस के साथ सेटबैक्स की मंजूरी के बगैर बनाई गई तामीरात मिसमार करने के लिए पहुंचे। राजेंद्र नगर के डिप्टी कमिश्नर सुनिंदर रेड्डी ने वाज़ेह किया कि बगैर इजाजत की जाने वाली कोई भी तामीर बर्दाश्त नहीं की जाएगी और तमाम गैर कानूनी ढांचे शनाख्त करके फौरी तौर पर मिसमार किए जाएंगे। अहलकारों ने शहरियों से अपील की है कि किसी भी तामीराती मंसूबे को शुरू करने से कबल जरूरी इजाजतनामे हासिल करें ताकि कानूनी कार्रवाई से बचाया जा सके।